तो गाइस आज हमारे पास ये एक आरसी ट्रैक्टर रिमोट कंट्रोल। इसके टायर बहुत ही ज़बरदस्त मोस्टर टायर हैं। आज करते हैं हम इसकी टेस्टिंग, चलाते हैं इसको। चलो भाई चलाओ। मोड़ के वापस ला बंटी, पिछू बैक करके। टाल लग गई दिमाग में। दूसरी साइड से दूसरी साइड से ये मत काटे। कर